अस्सलाम वालेकुम, मैं फूडी नाइक और लेट्स मीट यू के एक और एपिसोड के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। हमारी हिडन जेम सीरीज जो है कंटिन्यू कर रही है और इसकी तलाश में जो है हम पहुँचे हैं यहाँ पे रॉयल देरा रेस्टोरेंट पे। तो जी हमारे साथ हैं सुनील भाई और उनकी लाइफ पार्टनर एंड बिजनेस पार्टनर राहुल। क्या चल रहा है? तो बताइए सुनील, यहाँ पे क्या क्या मतलब घर पे तो कुकिंग आप कर रही हैं, यहाँ पे क्या क्या ऑफर हो रहा है? एक्चुअली में यहाँ पर हम लोग जो है वो हर तरह की चीज़ों को जो पाकिस्तान में इस्तेमाल की जाती हैं या घरों में कुकिंग की जाती है उसी तरह की कुजीन को हम लोग यहाँ पर भी इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं। और इसके अलावा यहाँ पर हर चीज़ जब भी कोई यहाँ से खाना खा के जाता है बहुत मुतमईन और होता है और यही कहता है कि बिल्कुल घर जैसी फीलिंग आती है, बिल्कुल ऐसा नहीं लगता जैसे हम रेस्टोरेंट में कुछ खा रहे हैं। जी तो बताइए यहाँ की स्पेशलिटीज बताइए हमें कुछ। वैसे तो यहाँ पर लाहौरी और पाकिस्तानी फूड सारा ही चलता है, लेकिन ये कि यहाँ पर जो मोस्ट सेलिंग है वो हमारी चिकन बिरयानी है। इसके अलावा हमारी मटन पेशावरी है, फिर बटर चिकन है और हमारी लाहौरी लस्सी। लाहौरी लस्सी? यस, लाहौरी लस्सी। लस्सी फिर आ गई भाई, ठंडी ठार लस्सी। यस, ठंडी था। तो सुबह 10 बजे खुल रहा है तो नाश्ता तो ज़रूर होगा यहाँ पे। हाँ जी, नाश्ता बिल्कुल होता है, लेकिन वो हम लोग वीकेंड पे करते हैं, जैसे थर्सडे फ्राइडे सैटरडे। वेरी गुड वेरी गुड। तो थर्सडे फ्राइडे सैटरडे को स्पेशल नाश्ता भी है। नाश्ते में क्या है? नाश्ते में हलवा पूरी, साग और पाया निहारी। ज़बरदस्त। तो ये तो सुन के मुँह में पानी सा आ गया है, तो जल्दी से चलिए और हमें दिखाइए कि बिल्कुल ये बन कैसा रहा। बिल्कुल। चलिए। हाँ तो भाई जो है आपने देखा कैसे मज़ेदार चीज़ें बनी है और खाना जो है टेबल पे आ चुका है। बड़ी क्रीमी सी बटर चिकन, मटन पेशावरी, तो ये आ गई बड़ी ज़बरदस्त सी चिकन दम बिरयानी। आइए चलिए देखते हैं कि ये क्या है। आइए ट्राई करते हैं चिकन दम बिरयानी। ये देखिए कैसे बेहतरीन से चावल लग रहा है। डालेंगे यहाँ पे। ठूस लो यार। फ्लेवर से भरपूर चिकन, जूसी एंड टेंडर एट द सेम टाइम। जिनको नट्स के बगैर बिरयानी पसंद है वो बोल सकते हैं पहले उनको कि नट्स ना ऐड करें, लेकिन नट्स के साथ भी बहुत अच्छी है। मटन पेशावरी, दूसरा यार गुड टमाटो लहसुन का अच्छा फ्लेवर आ रहा है इसमें, हल्की सी खटास, टमाटो को अपना फ्लेवर, और मटन है दोस्तों टेंडर अच्छी तरह गला हुआ। तो आइए अब ट्राई करते हैं बटर चिकन। ठूस लो यार। बहुत ही क्रीमी है, नटी फ्लेवर चिकन में, बटर चिकन में। बटर चिकन है लेकिन इट्स नॉट हेवी, इट्स रियली गुड। जूसी चिकन, टेंडर चिकन, और स्पाइस थोड़ा सा हाई लेवल पर, लेकिन बहुत ही अमेजिंग। तो ये बहुत ही आउट क्लास बटर चिकन हम खा रहे हैं और बाकी चीज़ें भी। तो ये चीज़ें ख़त्म करने के बाद आपसे मिलते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन से डिनर के बाद अब जो है स्टार ऑफ द शो का टाइम है, जो कि है स्पेशल लाहौरी लस्सी। ट्रेडिशनल लस्सी के ग्लास में जो है लस्सी सर्व की है उन्होंने। तो
टू स्लो यार। बहुत ही ज़बरदस्त, ठंडी, क्रीमी, दूध और दही का बहुत ही बेहतरीन टेस्ट, एकदम परफेक्ट मिठास के साथ, अमेजिंग। ये ज़रूर आके यहाँ पर ट्राई करें आप, हाईली रिकमेंडेड। मीठी लस्सी, स्पेशल लाहौरी लस्सी, बहुत ही आप फैमिली के साथ इधर आके आप उसको ट्राई कर सकते हैं। और बटर चिकन भी जो है आप इधर आके ट्राई करिए, बहुत ही डिफरेंट टेक है उस पर। इट्स स्वीट एंड क्रीमी, नटी एंड स्पाइसी, तो बहुत ही डिफरेंट है। आप आके ट्राई करिए ज़रूर और बताइए हमें कि कैसी लगी आपको। तो बहुत ही रिफ्रेशिंग लस्सी पीते के साथ साथ ही आज का एपिसोड अपने ख़त्म पे पहुँचा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और रॉयल डेरा रेस्टोरेंट की जो लोकेशन है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेस कर दूँगा, इधर ज़रूर आइए फैमिली के साथ। फैमिली रेस्टोरेंट है ये। या फिर अगर आप अजमान में हैं तो इनको ज़ोमेटो और तलबात से ऑर्डर करें। इनको आप केटरिंग ऑर्डर्स के लिए भी रीच कर सकते हैं, ऑफिस पार्टीज़ के लिए। दे विल डेफिनेटली डू इट। तो इसी के साथ ही फूड नेक्स्ट साइनिंग ऑफ। ठूस लो यार।